बताओ का नहीं ब्लेड लगा था। हाँ ऐसे काट देना कटिया सुनिए ना दीजिएगा दूध चना दाल दीजिएगा चना दाल कितना आपके और बोलिए ना सबको बार बोलेंगे सबको तो मैं आप बोला दीजिएगा। वो तो हट कटा होगा नहीं दीजिएगा फोन लिखा के आधा केजी चुन दीजिए तो मैगी की नहीं क्या चुन तेल आधा केजी ये ले लेंगे करू करना हाँ करूँ तो रिफाइन दीजिए रिफाइन बोलेगा तो मैं रिफाइन लेकिन 1 लीटर में 1 लीटर में होगा आधा लीटर में नहीं